हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? बहुत दिनों बाद मैं ब्लॉग्स बना रही हूँ। एक्चुअली मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है। आज थोड़ा देर से मैं शॉप जाऊँगी तो इसीलिए सोची कि ब्लॉग्स बना लो। बहुत दिन हो गए मैं डाल नहीं पाती, शॉर्ट्स हो या ब्लॉग्स हो, समय नहीं मिल पाता है। बस इतने ही फूल खिले हैं। इतनी तेज़ गर्मी पड़ रही है ना कि सारे मेरे फूल सूख गए हैं। पूजा करने के लिए फूल्स भी नहीं हो रहे हैं। थोड़े बहुत निकल जाते हैं, उसी से पूजा कर लेते हैं। नहीं तो हमारे यहाँ बहुत सारा फूल एक एक टोकरी निकलते थे। ये देखिए, तो बारिश की वजह से थोड़ा सा हरियाली हो गई है। और मैं दिखा देती हूँ आपको, ये गुलाबी गुलदाउदी का अड़हुल जिसको कहते हैं हिबिस्कस, वो हो गया। ये भी सूख गया, लगता है अब नहीं निकलेगा। यहाँ रेड वाला था, ये सूख गया। बहुत बुरा लगता है सूख जाता है तो। ये गुलाब है तो बचे हुए हैं, और बरसात आ गए तो हरियाली हो ही जाएगी। तब मेहनत से हम लोग लगाते हैं और सूख जाती। इतनी तेज़ गर्मी पड़ रही है गाइस की क्या बोले। बहुत मुश्किल से पौधे को बचा पाते हैं हम लोग। अभी बारिश हो रही थी, सोचे कि बारिश में थोड़ा सा वीडियो बना दे, ब्लॉग्स बना दे। बारिश ख़त्म हो गई आते आते। तो फिर कभी बारिश होता है तो शॉर्ट्स डालेंगे। ये देखिए, हमारे छोटे से शंकर जी हैं। ये आंवला का लगाए थे वृक्ष, ये भी सूख गया। ये तुलसी जी हैं, ये तो हरियाली में आ रहा है, हो गया है, वरना तो ये तो सूख ही गए थे। बहुत तेज़ धूप पड़ता है, पानी डालने के बावजूद भी नहीं हो पा रहा है। क्या करें। ये थोड़े बहुत बचे हुए हैं, डाल देते हैं। तुलसी का पौधा है, ये सूख ही गया है। सारे पौधे मेरे सूख गए हैं। गुलाब के येलो गुलाब्स थे, बेली थे, सारे सूख गए हैं। फिर हमको ख़रीद के लगाना पड़ेगा। ये देखिए, ये थोड़े से बचे हुए हैं। अपराजिता का था, वो सूख गया है। छत पे बारिश के कारण पानी लगा हुआ है, ये सारे सूख गए हैं। कोई पौधा नहीं बचा है। बहुत नज़ारा है। पहले बहुत सारे पेड़ थे, बहुत तरह तरह के पक्षियाँ बैठा करते थे। वो देखिए, कोयल है, दिख रहा आपको, बोल रही है, दिखा। हाँ, ये रहा। उसकी आवाज़ें सुनी कितनी प्यारी है। मुझे तो बहुत पक्षियों की आवाज़ पसंद है, रंग बिरंगे पक्षी। देखिए, ये हरियाली है। ढेर सारा खेत में लोग काम कर रहे हैं। बरसात में थोड़ा सा तो भीगा भीगा रहता है। यही है छोटा सा ब्लॉग। और मैं पूजा करने जा रही हूँ, 1 घंटे बाद फिर निकलूँगी दुकान पर। जाती हूँ, देखती हूँ स्टूडेंट लोग कैसे है। बैठी होगी, हम नहीं गए हैं तो बैठी होगी, इंतज़ार कर रही हो कि मैम आएगी, फिर उसके बाद हम लोग कुछ काम शुरू करें। देखते हैं। ओके गाइस, बाय।